दोस्तों, यह लड़का मुकेश अंबानी के घर नौकरी करता था और एक दिन का बोला कि मैं तुम्हारे का नौकरी नहीं करूंगा, मैं एक बहुत बड़ा कलाकार हूं। मुकेश अंबानी कहते हैं कि तू इतना बड़ा ही कलाकार है तो मेरे लिए कुछ यूनिक चीज बनाकर दिखा, अगर तू बना देता है तो मैं तुझे 10 लाख दूंगा। तब यह लड़का छत से बनने लगता है, या बन पाएगा कि नहीं उसको देखने से पहले प्रभु श्री राम का नाम लेकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। जो भी ऐसा करेगा उसे 24 घंटे में अच्छी खबर मिलेगी। अगर आप लोगों को यकीन नहीं हो तो करके देख लेना दोस्त। ये तो सच में ही होने का तैयार बना दिया भाई।